नमस्कार साथियों। मैं वैभव सिंह झांसी का रहने वाला हूं और आज आपसे अपना एक अनुभव साझा करना चाहता हूं। अभी 15 अप्रैल को मुझे मेरी गलत जीवन शैली के चलते हुए मुझे हार्ट अटैक आया। 2 दिन में एडमिट रहा। हमारे साले साहब हैं श्री मोहित पांडे जी, उनको जानकारी हुई, वो वहाँ से हमसे मिलने झांसी आए। 3 दिन बाद मेरी हॉस्पिटल से छुट्टी हुई और अपने साथ मोहित पांडे जी एक चमत्कारिक ई बायोटोरियम का एक प्रोडक्ट लेके आए। उसमें एक मैट्रेस थी, एक पानी की बोतल का ऊपर रैप करने के लिए एक बैंड था। वो हमें वो दे के गए और मुझसे बोले आप इसको यूज़ कीजिए। 15 दिन यूज़ करने के बाद मुझ में चमत्कारिक कुछ चेंजेस आए। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे सोने के बाद मुझे इतनी स्नोरिंग होती थी, जिसको मैं हिंदी में खर्राटे बोलते हैं। इतने खर्राटे आते थे मुझे कि मेरे आसपास वाले लोग भी नहीं सो पाते थे। और हार्ट अटैक आने का एक सबसे बड़ा रीज़न ये भी होता है क्योंकि खर्राटों से ऑक्सीजन आपके प्रॉपर अंदर बॉडी में नहीं पहुंच पाती है और जिससे आपकी जो वेन्स हैं वो ब्लॉक होने लगती हैं। तो मैं क्या देखता हूँ, मैं और मेरी फैमिली की उस मैट्रेस पे लेटने के बाद, सोने के बाद मेरे खर्राटे 15 दिन के अंदर बिल्कुल लापता हो गए। आज मैं बिल्कुल साउंड स्लीप करता हूँ। अद्भुत प्रोडक्ट, अद्वितीय प्रोडक्ट। ऐसा प्रोडक्ट मतलब मुझे इतना फ़ायदा दे रहा है। मैं उसका पानी पीता हूँ, दिन भर एनर्जेटिक फील करता हूँ और मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि मेरे साथ कुछ हुआ ही नहीं था। तो एक बहुत ही अद्वितीय चीज़ है। आशा करता हूँ आप सभी लोग इसको इस्तेमाल करें ताकि आप लोगों की हेल्थ और बेटर हो। नमस्कार।